एक पासपोर्ट वाला फोटो से भी आप हाई रेजोल्यूशन वाला HD फोटो बना सकते हैं। डू यू नो दैट? ये फोटो फ्रेम का ऑर्डर लोकल से ही आया था। अब HD गिफ्ट के थ्रू आपका किसी भी खराब हुआ फोटो को आप रिकवरी कर सकते हैं फुल HD में। देख सकते हैं इसका रिजल्ट कितना निखर के आया है, कितना क्लियरिटी इसमें दिख रहा है। फोटो जैसा रहता है उस हिसाब से फोटो फ्रेम भी हम सिलेक्टेड कर देते हैं ताकि उसमें बराबर दिखे, उसका कंबाइन पूरा परफेक्ट दिखे। आप भी इस टाइप का फोटो फ्रेम बना सकते हैं। आपके पास जो भी फोटो हो, एक लौता फोटो क्यों ना हो, हम उससे कन्वर्ट करके हाई रेजोल्यूशन में ऐसे फोटो बना सकते हैं। बस व्हाट्सअप कीजिए HD गिफ्ट के साथ। मेक समथिंग स्पेशल।